अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत है? अच्छा दोस्तों, नेपाल और इंडिया में इस टाइम ज़लज़ला आया और ज़लज़ले के काफ़ी जो असर था काफ़ी था 6.2 का। और नेपाल में काफ़ी जगह नुकसान भी हुए हैं, माली नुकसान भी हुए हैं, इमारतें भी गिरी हैं, घर भी गिरे हैं, ऐसे बहुत सारे होटल्स वगैरह हैं वो भी गिरे हैं। इसकी पेशनगोई की गई थी 3 दिन पहले और बताया गया था कि पाकिस्तान में भी ज़लज़ले आने के चांसेस हैं, अगले 72 घंटों में पाकिस्तान में ज़लज़ले आने का चांस है। लेकिन पाकिस्तान में फ़िलहाल तो इस नौयत का नहीं आया कोई ज़लज़ला, लेकिन भारत, इंडिया और जो साथ में मुल्क है नेपाल में जी ज़लज़ला आया और काफ़ी इमारतों को नुकसान भी पहुंचा है। फ़िलहाल जानी नुकसान का नहीं पता चल रहा है, लेकिन जो बहुत सारे ऐसे घर थे वो गिरे हैं और बहुत सारे ऐसे घरों को और जो प्लाजे थे, बड़े बड़े टावर जो नेपाल में थे, उनको काफ़ी नुकसान हुआ है जी। अभी अभी इतलात आ रही हैं कि ज़लज़ला हुआ है, ज़लज़ला आया है। और इसकी जो पेशनगोई थी पाकिस्तान में भी की गई थी, क्योंकि ऐसे ही ज़लज़ला पहले तुर्की में भी आया था और उसके बाद ये पेशनगोई की गई थी कि नेक्स्ट पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान और तुर्कमानिस्तान के इलाके में आ सकता है और ईरान में भी ऐसे ज़लज़ले महसूस किए जा सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल पाकिस्तान में ऐसा कोई ज़लज़ला नहीं आया, लेकिन भारत और नेपाल में आज ज़लज़ला आया जिसकी शिद्दत 6.2 थी। और बताया जा रहा है कि काफ़ी इमारतों को नुकसान पहुंचा है, काफ़ी घरों को नुकसान पहुंचा है, बहुत सारी इमारतें गिरी हैं, बहुत सारे ऐसे घर थे जिनको काफ़ी नुकसान हुआ है, दीवारें गिरी हैं और कुछ जो माल मवेशी थे वो भी नीचे हैं। अभी इतलात आ रही हैं, देखिए जी थोड़ी थोड़ी देर बाद पता चलेगा कि क्या सूरत हाल है। फ़िलहाल तो नहीं पता चल रहा। वहाँ पे नेपाल में सुना है काफ़ी नुकसान होने के चांसेस हैं।